ये कैंपिंग का सब सामान भी लगा हुआ है, शिकार के लिए ये देखें, चाकू भी मिलता है। ये देखो ये कांच है, ये देखिए आप, कांच का पाउडर, ये देखें ये भी उड़ रहा है, कांच का पाउडर बन गया बिल्कुल सेफ्टी के लिए। अरे बड़ा से बड़ा साइज है जी। एक ये साइज है और एक ये साइज सर अपना पोचे भी होते हैं। ये देखो अब जो हमारे पास होते हैं सेफ्टी के लिए होते हैं, लेडीज सेफ्टी के लिए, एक क्वालिटी की चीज़ है और शिकार भी कर लो। और ये देखो सेफ्टी के लिए इसमें 3-4 साइज हमारे पास मौजूद है। ये आप देखें पाजामा, ये बेलचाया हुआ है, जो लोग पिकनिक पे जाता है, हाइकिंग पे जाता है, गाड़ी में रखता है, कहीं आप ये क्लिप भी है और वो भी है। ये आप देखो, अरे जबरदस्त, ये नया मॉडल है, कोई पहचाने का भी नहीं। ये देखें, अरे वाह, ये देखो, अरे जबरदस्त यार, ये एयरगन आया हुआ है, ये देखो खिलाड़ी है, जबरदस्त। वाह भाई, लगता ही मार दिया। वाह, JBL की आया हुआ है, ये देखो आप, मिलता भी नहीं है बताइए। ये हीट भी देगा यहाँ से, अच्छा हीट भी देता है? ये हीट भी देता है। अभी देखो इधर, ये रेड, तो 1 मिनट भी नहीं लगा, कागज जल गया। यो हो, 12,000 वाट की है, 12,000 वाट की है? 12,000 वाट की बहुत बेहतरीन चीज़ है, बहुत प्यारा चीज़ है। रेंज कितनी होगी? इसकी रेंज होगा 2-3 किलोमीटर। 2-3 किलोमीटर है ना ये आप देखो, ये रूस की है, ओरिजिनल जर्मनी की है। अच्छा। ये रुकता भी नहीं है, ये देखो, अच्छा सोलर स्त्री भी आ गया? ये सोलर इस्त्री भी है हमारे पास। ये शीशा है हुआ है सर, ये देखो कपड़े मपड़े आप सारे इसे इस्त्री कर सकते हो। ये देखो हमारे पास ये टेलीस्कोप आया हुआ है जो 7-8 किलोमीटर दूर 7-8 किलोमीटर? 6 किलोवाट करी हमारे पास। ये अच्छी वाला अच्छी क्वालिटी की है, ये सही लगेगा। ये देखो ख्वाजा भाई, ये देखो सारा गुलेले लगे हुए हैं। अभी जो ना कंपास है, ये टेम्परेचर है, यहाँ से आग जला सकते हो ना, सेफ्टी भी लगा हुआ है। शेर वाला, वाह ग्रीन। हाँ, इधर 2 मैगजीन आता है, इधर गन आता है, पीछे लाइसेंस आता है। केपे हमारे पास मौजूद है ओरिजिनल जिप का। ये देखो 511 ओरिजिनल है। 511 ओरिजिनल केपे, जो भी एक्सेसरीज हो, पाउच हो गया, लेजर हो गया, सब कुछ हो गया, रेड डॉट हो गया, सब हमारे पास मिलेगा। ये 4 बंदों वाला टेंट है? जी जी। चूल्हा आ गया? ये टच वाला चूल्हा, ये देखो आप, अरे हीट तो यहाँ तक आ रही है मेरे मोबाइल तक यार। ये देखो, ये आप जितना वाट पे चला सकते हैं, 100 वाट, 200 वाट, 300, 400, 500, 3500 वाट तक ये जाता है। तुम्हारी मर्जी है जितना वाट पे चलाओगे। आज कल लोग बोलते हैं बिल ज्यादा आता है। अगर आप 6,000-7,000 सिलेंडर महीने में भरते हो ना, तो ये इसका बिल 4,000 मैंने अपने घर पे चलाया हुआ है। सामान मेरे इसका रोटी पका रहा है, इस पे सालन पका रहा है, 6 पका, तो 4-5 हजार हमारे घर का बिल आता है। अच्छा ये आप देखे, ये देखें, अब इसके ऊपर कागज रखा है और इसकी हीट अब अच्छी खासी है, मेरे कैमरे तक आ रही है। ये घर की जो भी सामान हो, कुछ भी आपको लगाना है या कुछ भी आपको पकाना है, एक मेहमान आए, जो 2 मिनट के अंदर ये सारा आपकी जो ना सब चीज पका देंगे। धुआं शुरू हो गया। ये देखें यार, कितना मुश्किल से 1 मिनट भी नहीं लगा, कागज जल गया। यो हो, बड़ी जबरदस्त चीज है यार। तो ये बताइए चूल्हे का रेट क्या है? कागज तक जला दिया इसने तो। ये मार्केट में इसका रेट जो चल रहा है, असल जो रेट इसका चल रहा है वो 4, 4.5, 7, 7.5 हजार रुपये रेट से हमारे पास सिर्फ मौजूद है। 5,000 रेट में मौजूद है, 5,000 में मौजूद है। जी जी। ये देखो, ये क्या है भाई? स्टीमर है, स्टीम आयरन है। स्टीमर है? वाह, स्टीम आयरन। ये देखो इसका स्टीम देखो। हाँ यहाँ पे दिख रहा है, बिल्कुल मोबाइल में भी दिख रहा है मार्केट में 10-12 हजार रुपये का मिल रहा है, हमारे पास सिर्फ मौजूद है 6,000 रुपये प्राइस में। ये देखो कपड़े मपड़े आप सारे इसे इस्त्री कर सकते हो। मतलब हैंगर पे कपड़े लगाए और आराम से इस्त्री कर लो। आराम से इस्त्री कर। ये चीज देखो आप, इसका जबरदस्त यार, बहुत बेहतरीन क्वालिटी की चीज है। मार्केट में इसका जो ना 12-10 हजार रुपये रेट चल रहा है। अच्छा सही है। ये देखो हमारे पास इधर टेलीस्कोप आया हुआ है जो 7-8 किलोमीटर दूर 7-8 किलोमीटर? जी जी। इसमें जो आप ये जूम आउट का सिस्टम भी है जी, और इसका अपना स्टैंड भी है। ये देखो आप, जहाँ पे आप ऊपर नीचे करोगे वही हुए जाएंगे। ये देखो जबरदस्त यार। ये देखो, ये देखो, ये जूम आउट है इसकी। इसके पीछे मोबाइल वाला सिस्टम भी, इसके पीछे आप मोबाइल भी लगा सकते अरे हो, जबरदस्त यार। वीडियो भी बना सकते हो इसके। यार ये कितने का होगा? ये मार्केट में बहुत सारे 24-25 हजार रुपये चल रहे हैं, हमारे पास मौजूद है 10,500 रुपये में। डब्बा शब्बा सब कस्टमर होगा? के लिए ऑफर है, हर चीज के ऊपर हमने ऑफर लगाया। चीज ये क्वालिटी का हमने रखा हुआ है, सी क्वालिटी। ऐसे मार्केट में सी क्वालिटी का सामान मिलता है, हमारे पास सिर्फ ये क्वालिटी का सामान इंशाल्लाह होगा। चीज का वारंटी होंगे इंशाल्लाह। अच्छा इसका डब्बा वगैरह सब मौजूद है? सब कुछ मौजूद है। जबरदस्त। अच्छा चलो जी, चल।
ये देखो। प्रेशर गन। हाँ, इसका देख प्रेशर कहाँ तक जा रहा है, उधर दिखाओ भाई। ओहो, ये देखें वहां तक प्रेशर, पानी जमीन देख रहे हैं आप गीली हो रही है, वो आगे तक। ये देखें, मैं चल के जाता हूँ, देखें यहाँ तक प्रेशर है इसका। वाह जबरदस्त। ये मैं वापस आ रहा हूँ, ये देखें। तो फिर भाई इसका प्रेशर तो ठीक ठाक है, ये बताइए ये किस काम में आ जाएगी ये आप लोग सर्विस वाला के पास जाते हैं, वहाँ पे आप सर्विस के 500-600 आपसे लेते हैं। आप एक बार मशीन ले लो अपने घर पे, सोलर भी धो सकते हो इसे। जी। घर में आप सारा सामान इसे, गाड़ी धो सकते हैं, बाइक धो सकते हो, इस साथ कंप्लीट सामान है, धुल जाएगा, सब कुछ ये जो इस साथ मौजूद है। डबल बैटरी के पास एक्स्ट्रा बैटरी भी इसके साथ होगा। मार्केट में इसका रेट चल रहा है 9-10 हज़ार, हमारे पास मौजूद है 6,000 के प्राइस में। 6,000 रुपए में। 6,000 प्राइस में आपको पूरा सर्विस मशीन मिलेगा। आप घर के सामने सर्विस भी बना सकते हैं, लोगों के मारे वाला का सब बाइक भी सर्विस कर सकते हैं। इससे 100-200 एक दिन 2 दिन के अंदर आपके पैसे पूरा हो जाएंगे। जबरदस्त यार, देखो अंदाज भी नहीं कर सकते इस सामने। जबरदस्त यार। अच्छा, इसके अंदर कितने शावर कितने आते हैं, कितने किस्म के शावर हैं इसके अंदर? 2-3 किस्म के साथ जो ऑप्शन है। अच्छा, ये बैटरी में भी चल जाता है? जी, ये जो बैटरी वाला है ना, ये बिजली पे नहीं चलता ना, ये बैटरी वाला है ना। अच्छा, बैटरी वाला ये तो बड़ा अच्छा है। आपको तार लगाना पड़ता है, घर से बाहर लगाना, वही ये वाला नहीं, ये बैटरी है, बैटरी पे चलता है। ये देखो इसका बैटरी है ये। यार मतलब जो लोग फ्लैट्स में, बिल्डिंग में रहते हैं उनके लिए बड़ा अच्छा है। ऊपर चार्ज करके सोलर लाओ, धोते हो या बाइक बाहर पे धोते हो, या फिर भी आप निकाला कि आप किसी साथ छोटा ये बॉक्स आता है, ये देखो इस साथ कंप्लीट सामान है। ये बस आप जहाँ पे जाओगे एक बाटली से आप पूरा बाइक धो सकते हो। जबरदस्त जबरदस्त। जी जी, ये देखो हमारे पास ये सर्विस मशीन आया हुआ है, आप देख सकते हो। यो पावर की है? हाँ, ये बिजली से चलता है, गाड़ी माटी सब आप इसे जो ना धो सकते हो। देखो आप, इसका प्रेशर तो ठीक ठाक है यार, माशाल्लाह प्रेशर इसका इतना ज्यादा। ये ऑटोमेटिक है, इधर बंद करेगा और फिर स्टार्ट होगा। ये देखो वो आग को उठा रहा है। ओहो, जबरदस्त। ओहो, इतना बड़ी दूर तक जा रहा है प्रेशर। प्रेशर दिखाइए इसका आप जरा। वाह भाई, लगता ही मार दिया। हाँ, ये देखें यार, क्या प्रेशर है इसका। बहुत ज्यादा प्रेशर इधर पे। मतलब गाड़ी सर्विस करवाने की अब स्टेशन में जाने की जरूरत ही नहीं है। जी जी, वाह यार, बहुत बेहतरीन चीज। इसको देखो, ये सारा इसको काट दिया। बड़ा ठीक ठाक प्रेशर। हाथ तो आगे रख नहीं सकते हम? आगे तो हाथ रखेंगे वो पार देंगे, हाथ को भी हाथ फाड़ की देंगे। जल्दी फट जाएगी भाई। जी जी, जबरदस्त। भाई ये पूरी इसकी एक्सेसरीज बताइएगा, प्राइस क्या होगी इसके साथ इसकी? ये देखो इतना माशाल्लाह इतना बड़ा तार है, ये जो देखो। अच्छा, तार भी अच्छी, जी, जी। मोटी क्वालिटी की अच्छी है। मोटी क्वालिटी के जो ट्राली वाला पाइप होता है वो ओरिजिनल लगा हुआ है। जी। ये ऑटोमेटिक सिस्टम में पानी डालोगे तो ये पानी खत्म हो ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। बहुत अलग क्वालिटी की चीज है। गाड़ी धो सकते हो इसमें, सोलर दे सकते हो, बड़ा गाड़ी हो छोटा गाड़ी, चाहे जो भी सामान आपका कालीन बाहर धोना हो वो भी धो सकते हो, बड़ा बड़ा कालीन धो सकते हैं। इसका प्राइस मार्केट में जो ना 25-30 हज़ार रुपये। हमारे पास इसमें 2 क्वालिटी मौजूद है। ये आपको मिल जाएगा 18,500 और वो वाला मिल जाएगा 15,500, वो भी पड़ा हुआ है। वो भी अच्छा क्वालिटी के, दोनों ओरिजिनल होगा, 6 माह की वारंटी भी है इसकी। अच्छा, लेकिन प्रेशर इसका ज्यादा होगा? प्रेशर इसका ज्यादा होगा, बहुत प्रेशर सही है। इसे तो हमने वो वाला बैटरी वाला भी दिखा दे आपको। जी जी, कम प्रेशर में चाहिए तो बैटरी वाली ले लें, ये भी बहुत अच्छा काम करती है। बेस्ट चाहिए, बहुत अच्छा प्रेशर चाहिए तो ये ले लें, और दरमियाना प्रेशर चाहिए तो वो ले लें। तीनों की प्राइसेस हमने आपको बता दी हैं। ख्वाजा भाई हमारे पास मौजूद है, ये एयरगन आया हुआ है, देखो माशाल्लाह। इसमें ऊपर स्कोप भी बड़े स्कोप में 2 रेड लाइट है, ग्रीन लाइट है, बहुत बेहतरीन क्वालिटी के। 1000 मीटर इसका दूर जाता है। मार्केट में इसका 80-85 हज़ार रेट है, हमारे पास मौजूद 45 हज़ार रुपये रेट में। इसमें फौजी कलर था वो खत्म हो गया भाई, इसमें एक कलर मौजूद है। एक हल्का वाला चाहिए, ये वाला मिल जाएगा 15,000 रुपये की ख्वाजा भाई। 15,000 वाला भी है, 25,000 वाला भी है, 30,000 वाला हमारे पास है। बहुत सारी क्वालिटी हमारे पास है। ये सबसे बेहतरीन क्वालिटी, अल्लाह क्वालिटी की चीज़ है। 45,000 मार्केट में कम से कम इसका स्कोप खाली 10-20 हज़ार रुपये रेट होगा। मेरे स्कोप में अपनी तरफ से लगा है, ये एयरगन आपको मिल जाएगा 1000 मीटर लाजमी मारेंगे, आपको मिल जाएंगे 45,000 रुपये रेट में। इसमें छर्रा कितने नंबर का डलता है? 2 नंबर वाला डलता है इसमें। छर्रे भी होते हैं हमारे पास मिल जाएंगे। अरे वाह, जबरदस्त। पूरा भी गन की एक्सेसरीज का सामान हमारे पास मिल जाएंगे, जो भी सामान हो। सही, ठीक है। मुसव्विर भाई, आप क्या दिखा रहे हैं? ये ख्वाजा भाई हमारे पास ये देखो सेफ्टी के लिए अरे बड़ा से बड़ा साइज है जी। एक ये साइज है और एक ये साइज सर अपना पोचे भी होते हैं। ये देखो आप, और इनके लिए ये सेफ्टी के लिए जो हमारे पास होते हैं, सेफ्टी के लिए होते हैं, लेडीज सेफ्टी के लिए पर्स में घुमाते हैं, और इनके अलावा ये सेफ्टी के लिए होता है। ये देखो ओरिजिनल है बिल्कुल,
गारंटी के साथ एक क्वालिटी की चीज है। और शिकार भी कर लो। हाँ कार भी मार्केट में 4-4.5 हजार रुपए, हमारे पास 2800 रुपए में मौजूद है। सही इसमें है। चाइना चाहिए से बड़ा साइज होगा 1000 रुपए का होगा। सही और है। ये देखो सेफ्टी के लिए इसमें 3-4 साइज हमारे पास मौजूद है। ये आप सब देखें, जबरदस्त यार। बिल्कुल बेहतरीन चीज है। जितना वो करो वो टूटेगा नहीं, बहुत बेहतरीन चीज। मार्केट में 6-6.5 हजार रुपए हमारे पास सिर्फ मौजूद है। 4000 रुपए रेट में। इसमें 25 वाला भी है, 2000 वाला भी है, 35। हर चीज में 10 क्वालिटी हमारे पास मौजूद है। हम हर चीज नहीं दिखा सकते। इसके अलावा हमारे पास ये ख्वाजा भाई बेलचा है हुआ है, जो लोग पिकनिक पे जाता है, हाइकिंग पे जाता है, गाड़ी में रखता है, गई गाड़ी पे से। बहुत बेहतरीन चीज है। मार्केट में 3000-3500 पर चल रहा है, हमारे पास सिर्फ 2500 रेट में मौजूद है। ये फोल्डेबल है क्या ये? फोल्डेबल है, ये देखो आप। अरे वाह जबरदस्त। ये तो आप गाड़ी में छोटा सा करके रखते हो आराम से। वाह ये देखो पोल हो जाते हैं। जबरदस्त। आपके पास फोल्डिंग, ये बेलचा भी और ये हंटिंग का सब सामान ही मौजूद है हाइकिंग यार। का सब सामान मैंने बता था कि हाइकिंग की सामान, हाइकिंग की सामान सब हमारे पास मौजूद है। ये देखिए आप, ये क्लिप भी है और वो भी है, ये आप देखो। अरे जबरदस्त। और इनके अलावा ये देखे आप, अरे वाह, पंजाबी है और ये करंट भी है। सही है। भी दोनों चीजें हो गया सही है एक जबरदस्त। साथ। और ये देखे आप, ये नया मॉडल है, कोई पहचाने का भी नहीं। ये देखे, अरे वाह ये सेफ्टी वाला वो बन गया। जबरदस्त। मार्केट में 2500-3000 का मिला, हमारे पास से मौजूद है 1500 रुपये प्राइस में, डबल फेक पेस। सही है। इनके अलावा ये देखो 800-800 रुपये, 900-900 रुपये की है। और ये इनके देखें। अलावा कड़ी हमारे पास ये अच्छी वाला खासी क्वालिटी की है। मार्केट में 6000 हमारे पास से मौजूद 4500 रुपये रेट में। अच्छा, चाबी साबी सब चीजें हैं। सब कुछ है। ये देखो आप, ये बेहतरीन लेडीज सेफ्टी के लिए बहुत अच्छा चीज है। ये बेहतरीन वाला है। इसमें लोकल का नोक भी आगे। जी जी, लोकल वाला इसमें जो 1500 रुपये की, ओरिजिनल वाला 2500 रुपये की हमारे पास। ओहो 2500 रुपये की है। चोर मोर पकड़ ले, सब कुछ काम कर लेंगे। बाकी मेरे पास बहुत सारे सामान हम नहीं दिखा सकते। छोटे दूरबीनें, छोटे करंट है, सब कुछ है। चाकू हमारे पास बहुत सारी पड़े और सब नहीं दिखा सकते हम ऊपर हाँ, वीडियो। वैरायटी तो आपकी बहुत है माशाल्लाह माशाल्लाह। सही है। जब ये देखो हमारे पास जादू का चिराग है, ये आप देख ले। ये मार्केट में 4-4.5 हजार रुपये का मिल रहा है। बाकी तो आप लोग जानते हो ये क्या चीज है। सही है। ये सब जादू के चिराग हैं। जादू का चिराग है। ये देखिए, ये स्क्रीन वाला है। कम से कम पैसों में पहले इसका जो 6000-5000 रेट था, ये डबल कोयल के साथ 3000 रुपये की है, डबल कोयल के साथ। सही है। और ये जो ना डबल कोयल के साथ 2500 रुपये। ये प्लस स्क्रीन में 4500 रुपये की है। सही है। मार्केट में पहले 7-8 हजार रुपये का मिला प्लस स्क्रीन वाला। सही है। ये देखो एक्सपा का मार्केट में 10-12 हजार रुपये मिला, हमारे पास सिर्फ 5000 रुपये की डबल कोयल के साथ मिल जाएंगे। सही है। ये देखो डबल कोयल के साथ सिर्फ 2500 रुपये की। सही है। ये 4 कोयल के साथ 3500 रुपये की है सही है। एक्स्ट्रा। ये वाला जी पाइप है, ये 4000 रुपये की है। ये देखो अर्गज है, 2500 रुपये की, मार्केट में 4-4.5 हजार रुपये की। ये देखो 8-10 हजार रुपये का चीज हमारे पास मौजूद 5500 डबल कोयल के साथ। ये देखो 3 कोयल के साथ मिनी है। ये आप जेब में भी घुमा सकते हो। इसको पावर बैंक भी है, ये आप पी सकते हो, इसमें लगा चार्ज कर सकते हो। मार्केट में 4-4.5 का हमारे पास मौजूद 3000 3 कोयल के साथ। ये मार्केट में 24-25 हजार डबल बैटरी के साथ मिल रहा है, जो 400 वाट की है ना, हमारे पास सिर्फ मौजूद है ये 10,500 रुपए की है। जबरदस्त। बाकी क्वालिटी हमारे पास आप दिखा सकते हैं, बहुत सारी क्वालिटी है हमारे पास। सामान हमारे पास बहुत सारे, हम सब नहीं दिखा सकते। ये देखो सही है। ठीक है जबरदस्त। घड़ियां भी आपके पास? ये जो ख्वाजा भाई हमारे पास घड़ियां एक से एक पड़ी, ये आप देख ले ख्वाजा भाई, ये आप देख ले, बहुत सारी घड़ी है। ये वाला घड़ी आप देख ले, जिसके अंदर डायल घूमता है। अरे वाह माशाल्लाह घड़ी हमारे पास एक से एक मौजूद है। सब नहीं दिखा सकते आपके, ऊपर से एक एक निकाल के दिखा देंगे आपको। रेट से बेफिक्र हो, जब हर चीज का रेट हम नहीं बता सकते, आप आ जाओ जी। जो रेट इंशाल्लाह कस्टमर कम से कम रेट होगा, इंशाल्लाह आप मुतमईन होके जाओगे। ये अच्छा देखो हमारे पास एक से एक ब्रांड पड़ा हुआ घड़ी का। ये देखो ट्यूबलर की है, इसके पीछे बार बहुत, पिछले बार बहुत रिस्पॉन्स आया था, बहुत बेहतरीन घड़ी है। ये देखो डब्बा पैक। जी जी, ट्यूबलर की है, देखो ओरिजिनल कंपनी की है। सही है। ट्यूबलर मार्केट में 12-15 हजार हमारे पास मौजूद, 7500 गारंटी के साथ, वाटर प्रूफ होगा, कलर नहीं उड़ेगा, कुछ भी होगा वापस कर सकते हो। सही है। ये जबरदस्त। देखो इसमें कलर भी मिल जाएंगे आपको। सही है। ठीक है। ख्वाजा भाई घड़ी हमारे पास बहुत सारी है, हम सब नहीं दिखा सकते है ना। एक से एक घड़ी हमारे पास मौजूद है, आप देख सकते हो। सही है। ठीक है जबरदस्त। ये माशाल्लाह ये घड़ी देखो मार्केट में 25-30 हजार रुपये का मिल रहे हैं। अंदर वाला सारा सिस्टम इसका चल रहा है, हमारे पास मौजूद है 5500 रुपये की। माशाल्लाह वजन भी इस तरह वजन है कि क्या बताओ ख्वाजा भाई। जबरदस्त। ये देखो ख्वाजा भाई, ये सिर्फ 2500 रुपये प्राइस में मौजूद है, जो ना स्मार्ट लॉक में बहुत बेहतरीन चीज, जो मार्केट में 5-6 हजार रुपये का मिल रही है। इसका डायल देख लो, ये वाला 2500 रुपये पर चेन में, ये वाला मिल जाएगा 3500 स्केमी के अंदर, डिजिटल भी उसमें भी है। ये पत्थर वाला है 4500 रुपये का, बहुत अच्छा क्वालिटी आप देख सकते हो। और इनके अलावा ये डायल घूमने वाला है, ये देखो आप देख सकते सिर्फ 2000 रुपये प्राइस में मौजूद है हमारे पास।
ये देखो इतना माशाल्लाह प्यारी खूबसूरत डायल में 4,500 मौजूद, मार्केट में 10-12 हज़ार रुपये इसमें प्राइस हो। ये देखो 4,000 रुपये में एक से इस घड़ी पड़ा। ये घड़ी के पिछले बार बहुत अच्छा रिस्पांस आया। है भी खूबसूरत यार। ये चीज भी खूबसूरत है। सिर्फ 3500 मार्केट में जो ना ये 7-8 हज़ार रुपये का वाटर प्रूफ भी, कलर उठ गया खराब हो गया वापस कर सकते हो। ये देखो सही बाकी है। ख्वाजा भाई एक घड़ी है जो हाइकिंग पे बहुत सारे काम आते हैं, लोग बहुत डिमांड करते हैं इनकी। ये देखो ख्वाजा भाई, ये इनकी जो ना कंपास है, ये टेम्परेचर है, यहाँ अरे से जबरदस्त। आग जला सकते हो ना, आग भी जल जाती है? आग भी जल जाता है। और इसमें टाइमिंग भी आप देखो, इसमें सेट्री भी लगा हुआ है। ये देखो, फिर बजाइए, फिर बजाइए। वाह। ये देखो कंपास, लेटर सब कुछ इसमें लगा हुआ है। आप देख सकते हैं मार्केट में 7-8 हज़ार रुपये मौजूद, हमारे पास मौजूद है 5,000 रुपये प्राइस में। बॉक्स पे पाइप वाले उनकी ब्रांड होगा, लोकल ब्रांड नहीं होगा। इसके अंदर डिजाइन कितने हैं? डिजाइन इसमें 3-4 कलर है। 3-4 कलर हैं। जी सही जी है, ठीक है, जबरदस्त, बड़ी प्यारी चीज है यार। जी, बहुत प्यारी चीज है। इसका अपना बॉक्स है। सही है, ठीक है। अच्छा भाई ये देखो हमारे पास पावर बैंक वीडियो बहुत बड़ी हो जाएंगे, हमारे पास सारा सामान मौजूद है। ये देखो हमारे पास रिबन की चश्मे ओरिजिनल होते हैं, ये आप देखो ये होते हैं हमारे पास। लेटर एक से एक हमारे पास मौजूद है। ये आप देख सकते हो, लाइटों की बहुत सारी क्वालिटी हम सब नहीं दिखा सकते। ये देखो, और लाइटर आपके पास एक से एक है यार, ये तो मैंने लास्ट टाइम भी देखा था। ये देखो, जबरदस्त शेर वाला। वाह, ग्रीन। हाँ ये देखो आप ऊपर से दिखाओ, सब लेट से हमारे पास बहुत सारी क्वालिटी है। लोग स्क्रीनशॉट ले लो यार ये वाला भी दिखाइएगा। ये वाला, हाँ, ये गन्नत वाला है। जबरदस्त यार। अच्छा, ये लाइट देखो, बड़ी प्यारी है लाइटर जी, की। ये देखें, एक और भी है। ये चार्ज भी होता है और बिजली से भी इशारा करेगा ये चालू होगा। वाह, बहुत प्यारा जबरदस्त। चीज है, बहुत बेहतरीन चीज है। सही। और इनके अलावा चश्मे रिबन के एक से हमारे पास पड़े हुए ख्वाजा भाई। ये देखो इसके लाइटर की भी कुछ प्राइस बताएंगे और चश्मों की भी बताइए। 1,000 रुपये से लेकर 3500 तक हमारे पास लेटर जो मार्केट में 7-8 हज़ार रुपये को हमारे पास 2,500-2,000 रुपये के मिलेंगे सही है। इंशाल्लाह। और ये रिबन के चश्मे? ये चश्मे आपको मिल जाएंगे, इसमें बहुत सारे क्वालिटी होगा। 3500 प्राइस हम दुकान में चला, कस्टमर के ऑफर लगा दिया 1,800 रुपये की। 1800 रुपए की? 1800 ओरिजिनल यूएसए का रिबन होगा। सही है, ठीक है। ये शेवर आ गए। ये शेवर मशीन आ गया। ये देखो बहुत सारी क्वालिटी, बहुत सारी। ये ओरिजिनल जो है ना मार्केट में 4-5 हज़ार रुपये के, ये देखो हमारे पास सिर्फ मौजूद है ये 4,500 रुपये प्राइस 2-in-1 मशीन। आप आ जाओ, तुम्हारे को जो जरूरत का सामान है हमारे पास मौजूद है, क्योंकि हम नहीं दिखा सकते। ये देखो ओवन मोवन सब कुछ पड़ा हुआ है। टॉर्च हमारे पास एक से एक टॉर्च पड़े हुए। ये टॉर्च आपके पिछली बार बहुत अच्छा रिस्पांस आया था इसकी। ये देखो बहुत अच्छा रिस्पांस हमने अपनी वालिद साहब को घर में दिया हुआ है। ये देखो ये टॉर्च, हाँ, ये तो लास्ट टाइम दिखाई थी बड़ी। और रेट भी थोड़ा से भी पहले हल्की है। लोग मार्केट में 4-4,500 रुपये का बेच रहे हैं ख्वाजा भाई। जी। हम सिर्फ दे रहे हैं 2,500 रुपये में। वाटर प्रूफ भी होगा, 2 किलोमीटर रेंज भी होगा इंशाल्लाह। 2 किलोमीटर? 2 किलोमीटर रेंज होगा। ये इमरजेंसी टॉर्च है इसकी ख्वाजा भाई, ये पुलिस टॉर्च है इनकी। जी। ये देखो ये सामने इसको उसका टॉर्च देखो माशाल्लाह, इसका रोशनी देखो। अरे ये जबरदस्त। देखो रोशनी रोशनी, अभी तो दिन है ना, लाइट ही चल रहा है, इतना पता नहीं चल रहा है। जी, ये इसमें हथौड़ा भी है, कटर भी है, इसमें पावर बैंक भी है, या से ये खुद भी चार्जेबल है। जबरदस्त। सिर्फ 2,500 रुपये प्राइस में। बाकी हमारे पास लाइटें बहुत सारी पड़े, आप लोग विजिट करें, चीज देख ले। हमारे पास एक से एक चीज पड़े हुए हैं। पहुंचा है हमारे पास, पेट भी चौड़ा करेगा, कमर भी पकड़ेगा, और चीज भी बहुत बेहतरीन है। लास्टिक वाला ओरिजिनल है, ये आप देख सकते हो ख्वाजा भाई। ये देखो ये लग गया जी। इसके ऊपर जो ना लाख लग गया, सही है। ये लाख लग जाता है। इधर 2 मैगजीन आता है, इधर गन आता है, पीछे लाइसेंस आता है। मार्केट में पेट भी पकड़े, कमर भी पकड़े। मार्केट में जो ना इसका लोकल क्वालिटी 12-1500 को बेचते हैं, हमारे पास ये ओरिजिनल है 1,800 रुपये की गारंटी के साथ। लोकल भी पड़ा हुआ है, 1,000 रुपये कम देगा। अच्छा, सही है। इसमें कलर मौजूद है। बाकी गन की सिंगल पोच है, ये वाला पोच है, फिर जैकेट से गार्ड के लिए चाहिए, हमारे पास सारा सामान है। जो सामान आपको इंशाल्लाह दुनिया भर की चाहिए हमारे पास मौजूद है। हम नहीं दिखा सकते, वीडियो कम है ना, हम नहीं दिखा सकते। बहुत सारे सामान है। ये पोच पड़े हुए देखो, ये सारा पोच है। ये हमारे पास ये ओरिजिनल बैग आया हुआ है, इसका बहुत पिछली बार रिस्पांस आया था। बहुत अच्छा चीज है, मार्केट में 12,000 का मिला, हमारे पास मौजूद 7,500। इसमें कलर भी मौजूद है, ये आप देख सकते हो। इसमें 5-6 कलर और भी मौजूद है। ये देखो ओरिजिनल बैग है, लोकल नहीं है। अच्छा, सब ओरिजिनल है? ओरिजिनल बैग है। सही है, ठीक है। ये दोनों की प्राइस सेम है? तो जी दोनों की प्राइस सेम है। सही है, ठीक है। अच्छा, ये आपके पास पीछे हंटिंग का इतना सामान तो आपने दिखा दिया, कैंपिंग का दिखा दिया, ये पीछे गुलेल भी पड़ी हुई है। जी जी, लास्ट टाइम भी दिखाई थी, ये लेदर वाली गुलेल कोई दिखाइए ये देखो हमारे व्यूवर्स को। ये देखो, ये सारे लगे, बहुत सारी क्वालिटी गुलेली की हमारे पास। ये देखो ख्वाजा भाई, अरे वाह, ये लेजर लाइट वाली है। ये लेदर से एकदम जी, निशाना जी, सही जी। लगेगा? जी सही लगेगा।
ये देखो ख्वाजा भाई, ये देखो सारा खुले लगे हुए हैं, हम नहीं दिखा सकते सामान, बहुत सारी छतरी हमारे पास, जो भी सामान चाहिए देखो, ऑटोमेटिक टेंट, मैनुअल टेंट सब दिखा दे हमारे पास पड़े, डबल चूल्हा पड़ा हुआ है, ये सब सामान हमारे पास मौजूद है। सही। अच्छे खुले की क्या प्राइस है? ये खुले आपको मिल जाएगा सिर्फ लेजर लाइट वाला 1800 रुपए की। इसमें अच्छा क्वालिटी है, 2500 वाला भी है, 1500 वाला भी है, 1000 वाला भी है, अच्छा, हर क्वालिटी है। हर क्वालिटी है हमारे पास। ये हमारे पास है जीप कंपनी का, कि माशाल्लाह ओरिजिनल के बहुत बेहतरीन है। जीप कंपनी का होते हैं, मार्केट में 4-5 हजार रुपये का मिलता है, हमारे पास सिर्फ मौजूद है 1200 रेट में। ये देखो माशाल्लाह बहुत अच्छा लुक देता है ये। सही। इसमें जीप कलर का, भी- ये ओरिजिनल जीप का है। ओरिजिनल जीप का, ये देखो सही है। हमारे पास इसमें कलर भी मौजूद है। और ये हमारे पास 511 के मौजूद है, एक कलर है, और इसमें एक कलर है, एक जाली वाला है इसमें। अच्छा, ये ये देखें। देखें सब 511 ओरिजिनल है। 511 की ओरिजिनल कैप है, मार्केट में इसका 2500-3000 ऑनलाइन रेट मिले, हमारे पास मौजूद है 900 रुपये प्राइस में। पिछली बार 800 प्राइस में, इसमें और थोड़ा महंगा हो चुका है, 100 रुपये से बढ़ गया, अच्छा अच्छा, 900 रुपये रेट में मिल जाएंगे। सही है, ठीक है। अच्छा भाई, हमारे पास चेयर आया हुआ है, ये आप देख सकते हो, ये 3000 रुपये वाला, ये 3500 वाला, ये 3500 वाला, ये 3500 वाला, ये 8000 वाला बड़ा साइज मिल जाएंगे। इस इसका रेट बहुत सारी है, 12-13 हजार रुपये। इसमें एक कलर भी मौजूद है ख्वाजा भाई, आप दिखा दे, ये देखो इसमें अच्छी कलर भी मौजूद है। सही। इसके अंदर सही ग्लास होल्डर जी, भी सब चीजें हैं। कितने की पड़ेगी? ये 8000 रुपये की। अच्छा इसके टेबल प्लस सीट भी मिले, 4 कुर्सी 1 टेबल, 24,000 रुपए की प्लस सीट मिल जाएंगे। अच्छा, पूरा सेट मिल जाएगा। ये मिल जाएंगे। सही है। अच्छा भाई, ये केपी हमारे पास है, ये गोल्ड टोपी है, ये केपी हमारे पास मौजूद है 900 रुपए के रेट में। एक जीप वाला 1200 रुपए, बाकी 900 रुपए के। इनके अलावा हमारे पास गन की जो भी सामान एसेसरीज चाहिए, जो भी एसेसरीज हो, पाउच हो गया, लेजर हो गया, सब कुछ हो गया, रेड डॉट हो गया, सब हमारे पास मिलेगा। ये देखो इससे 5500 रुपए प्राइस में मौजूद, 500 में 500 या 800 इसमें क्वालिटी में पकड़ा, 1000 से अच्छा पीस आपको मिल जाएंगे। जबरदस्त। सही है, ठीक है। ये देखो बारिश हो रही है, जो ना वो जैकेट है बारिश की, सामान बहुत सारे हमने ये कितने का पड़ेगा रेनकोट? ये रेनकोट 1500 रुपए की ख्वाजा भाई, पाऊ तक है। पाँव तक है। सही है। ख्वाजा भाई हमारे पास टेंट है, आप देख सकते हैं, इसमें मैनुअल भी है, ऑटोमेटिक भी है। 1-2 बंदों से लेकर हमारे पास 10 बंदों तक मौजूद है। ये देखो आप, ये कितने बंदों का है? ये 4 बंदों वाला है ख्वाजा भाई। 4 बंदों वाला टेंट है। जी जी, जबरदस्त यार। ये डबल लेयर में है। ये देखो ख्वाजा भाई, ये डबल, ये जाली भी है इस साथ, ये बंद कर सकते हो, और इसके ऊपर ये वाटरप्रूफ हो गया। सही है। ख्वाजा भाई ये देखो हमारे पास इस 2 बंदों से लेकर 10 बंदों तक है, मैनुअल भी ऑटोमेटिक भी। आप दिखा दो, इसमें आप आराम से 3-4 बंदे अंदर दिखा दो ख्वाजा भाई। हाँ, काफी स्पेशियस है, काफी जगह है यार। अच्छा, ये बताइए इसकी प्राइस क्या होगी? 2 बंदों की, 4 2 बंदों की? बंदों वाला मिल जाएंगे, मैनुअल मिल जाएंगे 4000 रुपए का, ऑटोमेटिक 3 बंदों वाला 6000 रुपए के, ये 4 बंदों वाला ऑटोमेटिक 9000 रुपए के। उसमें मैनुअल आपको मिल जाएगा 7-8 हजार, 10,000 के अंदर इंशाल्लाह आपको अच्छी से अच्छी टेंट मिल जाएंगे। सही है, बेहतरीन ठीक से है। बेहतरीन। तो मुसाफिर भाई 4 बंदों का है? नहीं ये ख्वाजा भाई, ये देखो इधर जो ना मैंने बोला 4 बंदूक है, ये देखो ये 3 बंदूक है, इसमें 2 बंदे आराम से आ जाएंगे। जो 3 बंदों वाला है उसमें 2 बंदे आएगा, जो 8 बंदों वाला है उसमें 7 बंदे आ जाएंगे, बाकी भी आके सामान आ जाए। इधर लिखा हो ये 3 बंदे, बाकी 2 बंदे आ जाएगा, एक तुम्हारे पास अपना सामान आ जाएंगे इसके अंदर। सही है, ठीक है, ठीक है। ये देखो ख्वाजा भाई हमारे पास से जो ना छतरी, बड़ा साइज छोटा साइज सब हमारे पास मिल जाएंगे। ये तो अच्छी खासी बड़ी है भाई। जी ये देखो, डबल कपड़े में, सिंगल कपड़े में नहीं है। देखो ख्वाजा भाई, अरे जबरदस्त, डबल कपड़ा है। डबल कपड़ा है। अच्छा, इसकी तारें भी देखे मोटी ये हैं। मोटे, ये टूटा मोटा नहीं है। ये देखो कितने की? ये 1500 रुपये प्राइस में मौजूद, बाकी इसमें छोटा साइज है, 2500 वाला भी है, 3000 वाला भी है, सब क्वालिटी बहुत सारे हमारे पास। अच्छा भाई, सही है, ठीक है। ख्वाजा भाई हमारे पिछले बाड़ा मार्केट जो था वो इम्प्रेस मार्केट के साथ था, फिर हम लोगों ने वहाँ से शिफ्ट करके ये कुरंगी बस स्टॉप है सामने, ये पीछे रोड पे जायद नहरी है, इस गली में आके ये हमारे बाड़ा मार्केट में, अल्लाह रकम वाला मार्केट में बड़ा मार्केट बना हुआ है। चलो हमारे अपनी शॉप दिखा देंगे आपको। ये पहला शॉप है ख्वाजा भाई, ये ख्वाजा भाई ये दूसरा शॉप हो गया, तीसरा शॉप हमारे माशाल्लाह ये हमारा शॉप हो गया। हमारे पास सिरगन मरगन सारा सामान मौजूद है। जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा, ये बताइए कि लोगों ने आपसे रब्ता करना है तो अपना फोन नंबर भी बताइए। ख्वाजा भाई हमारे नंबर है, कॉन्टेक्ट नंबर व्हाट्सएप है, उसमें मैं एक मेरे नंबर एक मेरे भाई का, दोनों का नंबर मैं आपको दे देता हूँ। 0309 23 12 015, ये हमारे अपने नंबर है। मेरे छोटा भाई ये साथ में खड़ा, उसकी नंबर है इजाज भाई है 0313 27 66 770, ये इनकी नंबर है। इस पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हो। शॉप की टाइमिंग क्या आपकी? शॉप सुबह खुलता है 10 बजे, रात को हम 11 बजे बंद करते हैं।
अच्छा, और संडे भी ओपन है ना? बंद नहीं होता हमारा मार्केट, कभी भी बंद नहीं होएंगे। और ऑनलाइन पूरे पाकिस्तान में करते हैं सर? ऑल पाकिस्तान डिलीवरी अवेलेबल है हमारे पास। हम इस चीज से खुश है कि कराची की जो कस्टमर है वो हमारे पास विजिट करे, एक चीज देख ले, दूसरा चीज भी उनको पसंद है, आप लोग विजिट करें, चीज अपनी आंखों से देखें। ऐसा नहीं है कि आप बोले खान साहब एक चीज दिखाए दूसरा चीज भी जाए, आप कोशिश करें जो कराची कस्टमर वो हमारे पास विजिट करें। ठीक है जी, थैंक यू। लोगों ने मुसव्विर भाई के पास हंटिंग का सामान हो, कैंपिंग का सामान हो, इलेक्ट्रिक का सामान हो, किचन गैजेट्स हो, पावर टूल्स हो, दूरबीन हो, आपके ध्यान में जो भी सामान आता है जो आपको मार्केट में कॉमनली नहीं मिलता, इनके पास इजीली मिल जाएगा। और मजेदार बात यह है कि ऑनलाइन भी पूरे पाकिस्तान में करते हैं डिलीवरी। अगर आप हमारी वीडियोस लाइक कर रहे हैं तो इसे शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती है ना, इसके लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। एक नए मकाम पे एक नई वीडियो के साथ जल्द मिलते हैं।